Hi everyone, welcome back to my channel. For those of you who are new here, hi, I'm Yashree and I make college videos, skincare videos and makeup videos. And ever since I started vlogging about college, मुझे बहुत सारे comments आए थे कि मैं CUET exam preparation को लेके एक video बनाऊँ. However, I never gave the exam myself क्योंकि I was from the non-CUET batch, जो CUET के start होने से पहले वाला batch था. But I have someone with me today, Dibanchita, who has given the CUET exam and she has topped the exam. So she will be helping you out with all the tips and tricks. So if you're interested, stay tuned. सबसे पहले Dibanchita will give you her introduction. Let's go. Okay, hello guys. I'm Dibanchita Kashyap. I'm a first year student from the Department of Political Science, Miranda House, and I belong to Assam. So I'm really excited to talk a lot about CUET today. For your reference, she has scored an 800 on 800 in her CUET exam. So I think she's the best person for you to get tips and tricks for this exam. So abhi I'm going to put some questions in front of her aur main try karungi ki medium English aur Hindi dono mein rahe so that it can reach a greater audience aur aap logon ko help ho. So yeah, on that note, let's start. The first question for you is, what is the CUET exam? Okay, so CUET, which stands for Common University Entrance Test, is an all India level entrance examination which has conducted by National Testing Agency, which is known as NTA. This is to get admission in the various undergraduate, integrated, postgraduate, even diploma and certificate courses. My next question for you is ki CUET ka syllabus kya rehta hai? Okay, so the syllabus for CUET, jo I can only tell you from a humanities student's perspective. So I apologize in the very beginning if I'm not able to incorporate the experiences of the sciences or the commerce student's perspective. So हमारे time पे syllabus जो था, the syllabus was generally the class 12 syllabus. So humanities के जो भी बच्चे हैं उनके जो syllabus रहता है, it is primarily the class 12 NCERT syllabus that you have already prepared for in for your board examinations. तो अगर NCERT cover कर लें तो more or less सारा syllabus cover हो जाएगा. Exactly. उसके बाहर कुछ नहीं आता. कुछ नहीं आता. So you just have to focus on your board exams और board exam के साथ CUET की तैयारी करो तो आराम से कवर हो जाएगा NCERT से ही. या सो एक्चुअली द CUET एग्जामिनेशन हैज़ लाइक फोर डिफरेंट सेक्शंस. द फर्स्ट सेक्शन इज सेक्शन 1A, द सेकेंड सेक्शन इज सेक्शन 1B, द थर्ड सेक्शन इज सेक्शन 2 एंड सेक्शन 3. सो द सेक्शन 1 इज एक्चुअली लैंग्वेज बेस्ड सेक्शन. So in which your NCERT English may not be very useful. So for that to appear in the English examination that you ace it, आपको general English knowledge चाहिए, prepositions के knowledge, अपनी vocabulary की knowledge. तो I think anyone who has this basic tenets of the English education would be able to really do well in the English exam. Okay, Dibanchita, syllabus के बाद can you explain me paper pattern कैसा रहता है? प्राइमरली जो अपने CUET एग्जामिनेशन है वहाँ के मतलब चार सेक्शंस होते हैं. तो पहला जो सेक्शन होता है सेक्शन 1A एंड सेक्शन 1B, दीज टू सेक्शंस आर अबाउट द लैंग्वेज. एंड सेक्शन 3 एंड सेक्शन 4 आर फॉर योर डोमेन सब्जेक्ट्स एंड योर जनरल टेस्ट. सो विच इज़ वाई सेक्शन 1A यूजुअली कवर्स लैंग्वेजेस लाइक इंग्लिश एंड हिंदी. सो इफ़ एनीवन हु विशेस टू टेक admission in their specific university, they must first check the requirements of their specific university. Like if they are asking you to apply for both section A and section B, then you must appear in both these sections, otherwise section 1A is enough. And for section 2, we have the domain subjects. Previously we were supposed to select 27 out of the 27 subjects which were there. Now they have given a wider possibility to all the students so that they can choose any subject they want to appear in this entrance examination. Again, for appearing in this examination, you also must check with your specific university and their requirements. Agar unke requirements mein hai ki aap ye particular subjects de ek saath, then you must do it in that way. And general knowledge, jo hume pata hai, general test, that is the section 3.
ओके, तो जनरल नॉलेज के लिए क्या करना चाहिए एंड व्हाट डिड यू डू? जैसे मैंने आपको बताया था कि बिकॉज आई वॉन्टेड टू टेक एडमिशन इन मिरांडा विच इज़ अ कॉलेज अंडर दिल्ली यूनिवर्सिटी विच इज़ वाई आई डिड नॉट टेक द एग्ज़ाम फॉर जनरल टेस्ट, क्योंकि दिल्ली यूनिवर्सिटी में दिस वॉज नॉट मैंडेटरी फॉर मी टू टेक द जनरल टेस्ट, सो विच इज़ वाई आई विल नॉट बी इन अ वेरी गुड पोजिशन टू टेल यू कि जनरल टेस्ट में क्या पढ़ना है, बट आई कैन टेल यू दैट आउट ऑफ द 70 क्वेश्चंस यू मस्ट अपियर 60 क्वेश्चंस इन द जनरल टेस्ट। ओके रंजिता, कुछ बच्चों का अभी तक एडमिट कार्ड नहीं आया है, तो उस केस में क्या करना चाहिए? सो इफ योर एडमिट कार्ड इज नॉट अवेलेबल फॉर यू देन आई रिक्वेस्ट यू टू प्लीज चेक इन विद द वेबसाइट, प्लीज कीप चेकिंग द वेबसाइट एज फ्रिक्वेंटली एज यू कैन, क्योंकि ऐसे बहुत बच्चों के साथ भी हुआ था लास्ट टाइम कि उनकी एडमिट कार्ड आए नहीं थे टाइम पे, बट डू नॉट वरी आपके एडमिट कार्ड जरूर आ जाएंगे आपके एग्जाम से पहले। थैंक यू वंशिता। उसके अलावा ह्यूमैनिटीज की बात करते हैं, बिकॉज यू आर कम ह्यूमैनिटीज बैकग्राउंड एंड आई एम कम ह्यूमैनिटीज बैकग्राउंड एज वेल, वी बोथ आर इन पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स, तो चीज़ में जीत गए पहले। तो अभी कैन यू टेल मी कि ह्यूमैनिटीज के लिए स्पेसिफिकली एनसीईआरटी के लिए क्या अप्रोच रहनी चाहिए, क्योंकि जब हम बोर्ड एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर करते हैं तो हमें 2 मार्क्स के लिए भी करना है, 4 मार्क्स के लिए भी करना है, तो लॉन्ग आंसर भी करना है, शॉर्ट आंसर भी करना है, बट दिस इज़ बेसिकली एन एमसीक्यू बेस्ड टेस्ट, तो इसके लिए हाउ शुड वी गो अबाउट? ओके, सो द थिंग इज लास्ट ईयर द रीज़न वाई वी हैड एन एडवांटेज ओवर अदर स्टूडेंट्स फ्रॉम डिफरेंट अदर बोर्ड्स वाज दैट हमारे सी बी एस ई एग्ज़ाम में भी हैड ऑलरेडी 2 डिफरेंट काइंड ऑफ एग्जाम्स, सो जो पहला एग्ज़ाम हुआ था टर्म 1 वहाँ पे हमारे एम सी क्यूज क्वेश्चन आए थे और 40 मार्क्स के, और जो दूसरी एग्ज़ाम हुई 40 मार्क्स के फिर से दैट वॉज कम्प्लीटली सब्जेक्टिव, सो हमने जो एम सी क्यू के लिए पढ़ा था टर्म 1 में वो हमारे काफ़ी फायदे आए जब हम सी यू ई टी के लिए प्रिपेयर कर रहे थे। सो द बेसिक आइडिया इज़ दैट आप जो भी पढ़ेंगे यू हैव टू बी वेरी थॉरो विद द concepts. तो but rest assured कि सी यू ई टी में दे विल आस्क यू वेरी डिफरेंट क्वेश्चंस, दे विल आस्क यू क्वेश्चंस दैट विल चेक योर कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी, सो विच इज़ वाई आई फील दैट इफ यू रीड योर एन सी आर टी टेक्स्ट बुक्स वेरी थॉरली, इफ यू आर केयरफुल विथ योर कॉन्सेप्ट, इफ यू आर वेरी कॉन्फिडेंट अबाउट द वेराइटीज ऑफ concepts that your subjects have, then I think that you have a very good chance to do well in this examination, because the syllabus is entirely based on your NCERT books which you have already studied for and have given your class 12 boards, so which is why I believe that if you are very well versed in your NCERT books then you have an amazing opportunity to do well in this entrance examination. So basically the crux is focus on your NCERT questions, वहीं से आएंगे, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, NCERT अगर प्रिपेयर है तो बहुत अच्छे से एग्जाम हो जाएगा आपका। दिवांशु का जो इंग्लिश का सिलेबस है वो आई हर्ड कि थोड़ा डिफरेंट रहता है, तो हाउ डू वी गो अबाउट दैट? सो क्या होता है कि इंग्लिश का जो सिलेबस होता है दैट इज़ नॉट ऑन द बेसिस ऑफ योर NCERT सिलेबस, तो फॉर इंग्लिश एग्जामिनेशन आई थिंक यू हैव टू हैव अ बेसिक नॉलेज अबाउट बेसिक ग्रामर, प्रपोजिशंस, नॉलेज ऑफ प्रपोजिशंस, नॉलेज ऑफ टेंसेस एंड अ मोर और लेस गुड वोकैबुलरी, बिकॉज दे आस्क यू क्वेश्चंस लाइक कॉम्प्रिहेंशंस वेर यू हैव टू रीड पैराग्राफ्स एंड देन अटेम्प्ट द क्वेश्चंस दैट एंटेल्स बिलो एंड देन यू ऑल्सो हैव टू अटेम्प्ट क्वेश्चंस विच चेक योर वोकैबुलरी, लाइक दे माइट आस्क यू मीनिंग्स ऑफ सर्टेन वर्ड्स इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ दैट पैराग्राफ, देन दे माइट ऑल्सो आस्क यू विच वर्ड्स मीनिंग इज सिमिलर टू दिस वर्ड, फॉर दैट अगेन यू नीड टू हैव अ वेरी गुड अंडरस्टैंडिंग ऑफ you must have a very good vocabulary. Then also they might ask you questions related to tenses, prepositions, which I again believe that they are basic rudimentary knowledge of English language. But I feel that if you love reading and if you have appeared in those English examinations all your life, then you will do really well in this examination. The only thing is that because we have comprehension, so टाइम मैनेजमेंट डिफिकल्ट हो जाता है, अपार्ट फ्रॉम द टाइम मैनेजमेंट थिंग आई डोंट थिंक देर इज एनीथिंग एल्स दैट यू हैव टू वरी
स्पेशली अबाउट दिस इंग्लिश एग्जामिनेशन. ओके दिवांशिका, तो बहुत बच्चे ऐसे भी होते हैं जिन्होंने इंग्लिश पढ़ी तो है स्कूल में, बट वो कॉन्सेप्ट्स की क्लैरिटी नहीं है, प्रपोजिशंस नहीं पता क्या है, सिनोनिम्स नहीं पता, या जो भी हमारे बेसिक कॉन्सेप्ट्स होते हैं, तो इस टाइम पे वो क्या कर सकते हैं? मतलब लास्ट कुछ दिन ही रह गए सीबीटी एग्जाम के लिए, तो व्हाट कैन दे डू? सो द बेस्ट अप्रोच टू लुक एट दिस इज दैट यू मस्ट प्रैक्टिस. सो आई वुड लाइक टू एडवाइज, लाइक अ फ्रेंडली एडवाइस टू ऑल माई जूनियर्स, दैट आप लोग जितने भी वो मार्केट्स में क्वेश्चन बैंक्स मिलते हैं, ये क्वेश्चन पेपर्स प्रीवियस ईयर्स के मिलते हैं, आप वो क्वेश्चन पेपर्स लाइए, वो प्रैक्टिस कीजिए. एंड दिस इज़ नॉट ओनली फॉर द इंग्लिश एग्जामिनेशन, आई हैव विटनेस दिस माई सेल्फ, क्योंकि मैंने बहुत सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस किए थे बिफोर माई सीयूईटी एग्जामिनेशन. आई वॉज एबल टू रियली अंडरस्टैंड द क्वेश्चन पैटर्न्स, एंड आई वॉज ऑल्सो एबल टू not lose my confidence while sitting in this examination. तो confidence एक बहुत बड़ी चीज़ है when you are going to appear in any kind of objective entrance examinations like CUET, because आपको पता ही है कि if you attempt a wrong question, then you would lose marks. There is a negative marking as well. So which is why it seems daunting at first, लेकिन अगर आप वो मार्केट से या वेबसाइट्स में अगर आप क्वेश्चन पेपर्स खरीद लेते हैं, then you can easily maneuver through this seemingly daunting entrance examination. तो अभी जो लास्ट के कुछ दिन रह गए हैं, बच्चे घर में हैं, तैयारी कर रहे हैं, सीयूईटी के बोर्ड एग्जाम सबके हो गए हैं, रिजल्ट आ गया है, तो अभी के जो दिन हैं, what would you suggest कि बच्चे क्या करें, मतलब अपना टाइम टेबल कैसे बनाएं और कैसे कितने घंटे किस सब्जेक्ट को दें, या जो भी आपने प्रिपेयर किया कैसे किया हो? तो माई स्ट्रेटजी वाज दैट because we had very less time to prepare for CUET, because our exams ended like mid June and we had our CUET examination right from like 15th July. तो हमारे पास काफ़ी कम टाइम था, तो उस टाइम में फिर से पढ़ने के लिए आपके पास फिर से बुक्स निकाले, फिर से वो चैप्टर्स पढ़े, इसका टाइम नहीं रहता है. तो वट आई वुड लाइक टू सजेस्ट यू दैट, एंड अगैन इट्स इट मे नॉट बी अ वेरी गुड सजेशन, बट इट इज़ फ्रॉम माई एक्सपीरियंस एंड सोली माई एक्सपीरियंस एंड परस्पेक्टिव. तो आप क्या कर सकते हैं कि सुबह उठ के यू कैन स्टडी योर टेक्स्ट बुक्स, थोड़े कंसेप्चुअल क्लैरिटी लाए, थोड़े से चैप्टर्स को फिर से रीड करें और वो रिफ्रेश करें अपने माइंड को, और फिर शाम को यू कैन डू द क्वेश्चन पेपर्स. सो इफ़ यू फील दैट कि मेरी ये चैप्टर आई एम काफ़ी थरो विद दिस चैप्टर, आई एम काफ़ी थरो विद दिस चैप्टर, बट व्हेन यू अटेम्प्ट दिस क्वेश्चंस यू सी दैट many a times you miss that. तो इस बात के लिए no matter how confident you think that, no matter how confident you are, no matter how well you think you have prepared, कुछ कुछ चीज़ें रह जाती हैं, and for that you need to practice a lot of question papers. So मैं सबको अपनी juniors को भी मैं वही बताती हूँ कि अगर आप अभी last strategy के बारे में पूछ रहे हैं, then you must do a lot of practice sets. आप बहुत सारे पब्लिशिंग हाउसेस हैं जैसे ऑस्वाल्ड, अरिहंत, वहाँ के आप क्वेश्चन बैंक्स खरीद सकते हैं, आप प्रीवियस ईयर्स के जो टर्म वन के पेपर्स हैं वो भी खरीद सकते हैं वहाँ से, फिर आप लास्ट ईयर प्रीवियस ईयर्स के अगर वो क्वेश्चन आंसर कीज अगर अवेलेबल है तो वो भी आप खरीद सकते हैं. जस्ट बाय इट एंड प्रैक्टिस इट, बिकॉज जब आप प्रैक्टिस करेंगे वो MCQs, तब यू विल स्लोली स्टार्ट टू हैव मोर कॉन्फिडेंस इन योरसेल्फ, और आपको वो एबिलिटी भी आ जाएगी कि आप प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि कैसे कैसे क्वेश्चंस आ सकते हैं एग्जामिनेशन में. और जबकि आपके टाइम आपके पास टाइम भी बहुत कम होता है, तो आपको बहुत कॉन्फिडेंस के साथ जाना ही पड़ता है, और आपको काफ़ी अपने ऊपर वो फेथ भी लाना है, आपके ऊपर अपने ट्रस्ट भी लाना है कि आप जो भी करेंगे दिस विल बी द करेक्ट आंसर इन योर एग्जामिनेशन. सो इसलिए माई लास्ट स्ट्रेटजी वॉज डूइंग अ लॉट ऑफ क्वेश्चन पेपर्स, सो व्हिच इज़ व्हाई आई वुड लाइक टू आस्क. थैंक यू दिवांशिका. इसके अलावा व्हाट आई नो इज़ दैट कुछ बच्चों को प्रॉब्लम हुआ था विद द आंसर की, उन्हें लगा कि जो वो आंसर्स करके आए हैं वो सही है, और वो इन अ लॉट ऑफ केसेस सही भी थे, और वो दिवांशिका के साथ भी हुआ है. तो उस केस में आप क्या कर सकते हो कि अगर आंसर की पे ही आपको लग रहा है कि ये तो गलत है, मतलब इफ़ यू नो कि आपने आंसर जो लिखा है वो इंग्लिश का वो सही है, तो व्हाट कैन यू डू इन दैट केस?
था तो ये मेरे साथ भी हुआ था जब आई वॉज वेटिंग फॉर द एंसर की. मैंने जब एंसर की खोल के देखा था तो मैंने देखा था कि बहुत सारे जगह पे आई वॉज श्योर कि ये गलत नहीं हो सकता है, बट उन्होंने गलत दिया हुआ था. तो हमारे पास एक ही ऑप्शन था उस टाइम पे कि हम चैलेंज करें. लेकिन क्या होता है कि बहुत बच्चे ऐसे सोचते हैं कि नहीं शायद ये एंसर की ही सही है, शायद मैं गलत हूँ. तो ये इतना सा कॉन्फिडेंस भी खुद पे होना चाहिए कि अगर आपने देखा है कि एंसर की में कोई भी क्वेश्चन गलत है, देन यू हैव अ राइट टू चैलेंज इट. तो मैंने भी चैलेंज किया था अपने इंग्लिश पेपर में. एंड द रियली गुड थिंग आउट ऑफ दिस वॉज दैट NTA रियली रिस्पॉन्डेड एंड दे गेव अ करेक्ट आंसर की द वेरी नेक्स्ट डे. एंड विच इज़ हाउ आई गॉट 800 आउट ऑफ 800. So which is why I would like to ask every one of you that if you are not satisfied with the answer key that NTA has provided, then you have every right to challenge the board, challenge the agency, and give your own explanations, reasons, and proofs like why you think you are correct. Okay, Devanchita, next question is going to be about marks or cutoffs. कैसे रहते हैं? आपका तो 800 on 800 था, so you had all options open in front of you. You could choose any course. Yeah. Out of the subjects that you had, उसके अलावा भी choose कर सकते थे? नहीं. Only the subjects that I had up here. ठीक है. तो अभी कट ऑफ कितना रहता है? कुछ अपने सब्जेक्ट्स का बता दोगे कि इतना कितना कट ऑफ रहता है और कितने कट ऑफ में कौन से कोर्सेज मिल जाते हैं? सो एक्चुअली हमारे टाइम पे क्या हुआ था कि देर वर नो कट ऑफ लिस्ट. सो विच इज़ वाई आई एक्चुअली वोंट बी एबल टू टेल यू कि इस डिपार्टमेंट में या इस कोर्स में कितने कट ऑफ होते हैं. बट द बेस्ट आई कैन टेल यू इज़ दैट दिल्ली यूनिवर्सिटी में जो हमारे टॉप कॉलेजेस हैं जैसे मिरांडा, हिंदू या LSR, दे आर लुकिंग फॉर अ वुपिंग 98, 99 और इवन 100% आई. So that much I can assure you that my friends that who are in my department, who are in my college, they have received a very high percentile. It seems daunting at first, like I told you before, ki 100 percentile ya 99 percentile. But it's easy to get it once you have set your goal and once you are in this habit of studying. So these colleges, and also it depends on the course that you are pursuing. Like if for some courses like political science, economics, the cutoffs usually remain very high. And it's not only the case of this year or the CUET that happened last year, but it has always been so. So isliye I would like to tell you this much that हमारे जो दिल्ली यूनिवर्सिटी के जो टॉप कॉलेजेस हैं दे रियली लुक फॉर अ वेरी हाई परसेंटाइल व्हेन इट कम्स टू एडमिशंस इन स्पेसिफिक कोर्सेज. बट इवन देन यू हैव अपॉर्चुनिटी अगर आपके पहले जो आप अपना प्रेफरेंस सिलेक्ट करते हैं तब जब वो कॉलेज रिस्पॉन्ड करते हैं आपके वेबसाइट में, सब ऑनलाइन होता है, तो आपका जब कॉलेज रिस्पॉन्ड करता है कि वेदर यू हैव रिसीव्ड एडमिशन और नॉट, तब आपके पास एक ऑल्सो एक ऑप्शन रहता है कि आप वेट करके देखें कि अगर सेकेंड कट ऑफ में आप अगर आते हैं तब यू कैन वेट फॉर दैट और आप अपग्रेड भी कर सकते हैं. तो उस टाइम पे आई वुड लाइक यू टू प्लीज़ यूज़ दैट ऑप्शन सो दैट यू कैन गेट एडमिशन इन योर प्रिफर्ड कोर्स इन योर प्रिफर्ड कॉलेज. तो मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि जब आपने पेपर दे दिया, आपका रिजल्ट आ गया, तो कॉलेज अलॉटमेंट कैसे होता है, वो प्रोसीजर समझा दो. तो जो हमारे टाइम पे जो कॉलेज के अलॉटमेंट के प्रोसेस थी तो वो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड था क्योंकि हमारे टाइम पे वो कट ऑफ लिस्ट नहीं थे. तो हमें क्या करना था कि हमें वेबसाइट पे जाके अपनी प्रेफरेंस जो लिस्ट होती है वो सेट करना था कि कौन से कॉलेज में वी वुड प्रेफर मोर टू टेक एडमिशन इन. तो उस हिसाब से हमें रैंक करना था. तो आई रैंक एटलीस्ट लाइक 20 कॉलेजेस, बट आप उससे ज़्यादा भी कर सकते हैं. So the first college that I picked was the college jo mujhe admission degi if I matched the eligibility criteria. Since I had 100 percentile to mere Miranda mein jo eligibility criteria thi wo match ki. Us wajah se meri payment ki jo window thi wo open ho gayi thi. To tab mujhe pata chala ki I actually got admission in Miranda. I have an option to take admission in Miranda in my preferred course political science. तो तब मैंने बस उस वहाँ पर गई मैम और फिर जो पेमेंट का विंडो था वहाँ पर आई क्लिक एंड पेड द मनी फॉर एडमिशन.
तो जब लाइक अगर आपका ऐसा केस हो कि आपके पहले 2-3 कॉलेज में आपका फर्स्ट राउंड में, तो सेवरल राउंड्स होते हैं एडमिशन्स के, तो फर्स्ट राउंड में आपकी एडमिशन नहीं हो पाई, तब यू हैव एन ऑप्शन टू अपग्रेड. तो अगर आप अपग्रेड करते हैं तो क्या होता है कि सेकेंड राउंड में अगर इन कॉलेज में कोई भी सीट खाली होता है, देन दे विल टेक योर परसेंटाइल इन टू कंसिडरेशन. तो आपकी वो जो आपकी जो परसेंटाइल है, दे विल टेक दैट परसेंटाइल इन टू कंसिडरेशन एंड दे विल देन डिसाइड कि अगर आपको एडमिशन मिलते हैं या नहीं. सो इन दैट प्रोसेस फिर से उस कॉलेज की पेमेंट विंडो ओपन हो जाती है. इट सीम्स अ लिटिल बिट कन्फ्यूजिंग एट दिस पॉइंट, बट आप जब करेंगे तब इट विल बिकम वेरी ईजी फॉर यू. जस्ट यू हैव टू लिस्ट योर प्रेफरेंसेस एंड दिस इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट स्टेप. सो आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट एवरी वन हु इज़ वॉचिंग टू सिलेक्ट योर प्रेफर्ड कॉलेज एंड रैंक देम इन अ वेरी आफ्टर अ लॉट ऑफ थॉट प्लीज, बिकॉज यू वोंट हैव एन ऑप्शन टू चूज अनदर कॉलेज और गो बिलो योर फर्स्ट प्रेफरेंस इफ यू हैव ऑलरेडी if you're already eligible to take admission in Miranda. Since I placed Hindu in the second position, so which is why when the payment window opened for Miranda, I took in Miranda. So if you are willing to take admission in Hindu but you have placed Miranda before you, then you might have to wait for second round or third round. So ye Miranda aur Hindu wala, it's just an example, take it as an example. Ye aapke preferred colleges bhi ho sakte hain, theek hai. My next question to you is, when you go to your exam center, वहाँ पे computer पे आपका exam होता है, तो आपको क्या क्या carry करना होता है, ID card, pencil वगैरह जो भी है, बता दो. So you're not supposed to take any pencil box with you, just a pen और अपने ID card. तो जब आप examination hall पहुँच जाते हैं तब आपको वो लेके जाते हैं कौन से room आपके allotted है, तो वहाँ पे आप जब जाते हैं तो pen is necessary only to sign कि आप थे वहाँ पे एग्ज़ाम में के टाइम पे. और बाकी आपको एक कंप्यूटर दिया जाएगा एंड दैट कंप्यूटर आपका वो एक स्पेसिफिक विंडो ओपन होता रहेगा एंड व्हेन द एग्ज़ाम बिगिंस आपको क्लिक करना पड़ता है कि हाँ एग्ज़ाम मैंने शुरू की है. तब जब आप क्लिक करेंगे तभी क्या होगा, आपका एक टाइमर जो होता है इट विल स्टार्ट ऑटोमेटिकली. तो उस टाइम पे यू विल हैव टू फिल इन ऑल द क्वेश्चंस दैट यू आर सपोज टू फिल. जो भी क्वेश्चंस आपने फिल किए हैं वो एक डिफरेंट कलर में आ जाता है और जो आपने फिल नहीं किए हैं वो एक डिफरेंट कलर में आता है. और कुछ ऐसे क्वेश्चंस होते हैं कि आप उनको सेव कर रहे हैं, नेक्स्ट टाइम आप फिर से वो देखेंगे या आप उसको थोड़ा सा रिवाइज करके देखेंगे कि थोड़ी देर बाद आके या देखेंगे कि ये सही दिया है कि नहीं दिया, तब भी उसके लिए एक अलग कलर होता है. तो ये कलर ग्रेडिंग जो सिस्टम है ये वो काफ़ी एफिशिएंट है और काफ़ी इजी है समझने में. और बाकी जब आपका टाइमर ख़त्म हो जाता है तब इमीडिएटली आपका दूसरा पेपर स्टार्ट हो जाता है. तो दूसरा पेपर स्टार्ट होने के बाद फिर से आपका टाइमर चालू हो जाता है एंड आफ्टर यू हैव कंप्लीटेड बोथ द टेस्ट. समटाइम्स यू ओनली हैव वन टेस्ट बट ऑन सम डेज यू माइट हैव टू टेस्ट और इवन थ्री टेस्ट. सो उस टाइम पे द कंप्यूटर कीप्स ऑन ओपनिंग द विंडो फॉर यू टू लाइक अटेम्प्ट द नेक्स्ट टेस्ट एंड जब आपने सब कुछ कंप्लीट कर दिया है तब आप यू कैन लीव द एग्जामिनेशन हॉल. सो टू पुट इट सिंपली, विवांशिता इज सेइंग कि आपने जितने एग्जाम्स के लिए अप्लाई किया, मतलब जितने सब्जेक्ट्स के लिए अप्लाई किया आपको उनका एग्जाम देना होगा. सो शी हैड थ्री टेस्ट्स टुगेदर और एक टेस्ट उसका अलग था. तो इस तरह से आपका भी हो सकता है, वो आपको अपने पोर्टल पे चेक करते रहना होगा, राइट? उसी पे आएगा, है ना? आपके एडमिट कार्ड पे आता है कि आपके कौन से शिफ्ट में कौन सी एग्जाम होती है, तो उसी हिसाब से. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन टू यू इज, नेगेटिव मार्किंग तो होती है, वो मुझे पता है, कितने मार्क्स की होती है फॉर एवरी रॉन्ग आंसर? सो फॉर एवरी राइट आंसर यू गेट अवॉर्डेड 5 मार्क्स एंड फॉर एवरी रॉन्ग आंसर यू गेट डिडक्टेड 1 मार्क. और अगर आपने कोई क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं की है तब आपके 5 मार्क ही चले जाते हैं. ओके, आई गेस दैट इज़ इट फॉर दिस वीडियो. अगर आपको लगता है कि कुछ और क्वेश्चंस हैं जो अनआंसर्ड है तो एक पार्ट टू बना लेंगे, ठीक है? तो एक पार्ट टू बना लेंगे एंड हम लोग बहुत दिनों से कोशिश कर रहे थे कि ये वीडियो बने और रोज़ कुछ ना कुछ हो रहा था, फाइनली ये वीडियो बन गई एंड आई एम सो ग्लैड कि हो गया है. तो इफ़ यू गाइज इन्जॉयड दिस वीडियो और आपको लगा कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल थी,
प्लीज़ लाइक द वीडियो, सब्सक्राइब टू माई चैनल एंड या आई विल सी यू अगेन इन अनदर वीडियो. मे बी सी यू टी की ही कोई वीडियो अगर उसकी डिमांड हुई. इफ़ यू गाइज वॉन्ट अनदर वीडियो तो हम एक और वीडियो बना देंगे. सो या दैट्स अबाउट दिस. बाय.